नमस्ते, वेलकम टू vitobox.com। आज हम पनीर पिज़्ज़ा रेसिपी बनाएंगे। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके मुख्य सामग्री कुछ इस प्रकार है। सबसे पहले हम लेंगे 100 ग्राम पनीर के टुकड़े, 2 बड़े चम्मच पिज़्ज़ा सॉस, आपको इजीली मार्केट में अवेलेबल होता है ये, 2 बड़े चम्मच पनीर चिली मसाला, यहाँ हम चिंग्स का मसाला यूज़ कर रहे हैं, मोज़रेला चीज़, आप अपने अनुसार देख सकते हैं कितना चीज़ी रखना है, नमक स्वाद अनुसार, पिज़्ज़ा बेस, सभी सब्जियां कटी हुई, प्याज, टमाटर, शिमला मिर्च, 2 बड़े चम्मच पिज़्ज़ा सीजनिंग, ये भी आपको मार्केट में मिल जाएगी। चलिए अब रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लेंगे एक पैन, उसमें मक्खन डालेंगे, मक्खन को पिघला लेंगे। ध्यान रखिए ये जली नहीं मक्खन। तभी इसमें हम पनीर के पीसेस डालेंगे और इन पीसेस को अच्छे से पकाएंगे। लगभग 3 मिनट तक अच्छे से भुनेंगे ताकि पक जाए। अब इस पर काली मिर्च और नमक डालेंगे। फिर इसमें अपना वही पनीर चिली मसाला चिंग्स का डालकर अच्छे से मसाले को भी पका लेंगे। थोड़ा सा पानी डाल लेंगे ताकि इसका मसाला जो है वो जले नहीं और हमारी पनीर अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। लगभग 1-2 मिनट के लिए इन्हें अच्छे से सॉटे करेंगे। पनीर के अगर आपको पीसेस बड़े लग रहे हैं तो इन्हें छोटे छोटे कर लेंगे, अच्छे से बाइट खाने में आएगी, छोटे पीसेस रहेंगे तो। लीजिए आपकी पनीर की टॉपिंग तैयार है। अब हम पिज़्ज़ा बेस पर ऑलिव यानी जैतून का तेल लगाएंगे। एक ट्रे में पिज़्ज़ा बेस लें, उस पर ऑलिव ऑयल से ब्रश करें। अब हम इसे प्री हीटेड ओटीजी में रखेंगे। 250 डिग्री पर लगभग 5 मिनट के लिए ओटीजी में रखेंगे, एक हल्का सा क्रिस्पीनेस के लिए, क्रंच के लिए, ताकि अपना पिज़्ज़ा बेस अच्छे से क्रिस्पी हो जाए। 5 मिनट बाद इसे ओटीजी से निकाल लेंगे। अब हम इस पे टॉपिंग लगाना शुरू करते हैं। सबसे पहले इस पर अपन पिज़्ज़ा बेस पे पिज़्ज़ा टॉपिंग लगा लेंगे। इसे अच्छे से स्प्रेड कर लें, अच्छा टेस्ट आता है इससे। अब सभी सब्जियां जो अपन ने काटी थी, शिमला मिर्च, प्याज, टमाटर, अच्छे से सब्जियां लगा लें और अपने वो पनीर के टुकड़े जिसकी अपन ने टॉपिंग बनाई थी वो भी डालेंगे। यहाँ पर आप अपनी मर्जी से डाल सकते हैं, जितनी आपको सब्जियां लेनी हो, चीज़ लेना हो। मोस्टली चीज़ ही बहुत पसंद आता है बच्चों बड़ों को भी। जितना चीज़ हो उतना अच्छा लगता है पिज़्ज़ा में। तो आप अपने अनुसार देख सकते हैं यहाँ पे आपको कितनी सब्जी, कितने चीज़, कितना पनीर आपको रखना है। अब इस पर थोड़ा सी काली मिर्च और नमक छिड़केंगे टेस्ट के लिए।
चीज़ डालेंगे और थोड़ा सा जैतून का तेल डालेंगे, यानी ऑलिव ऑयल। लीजिए, अब ये बेकिंग के लिए तैयार है। अब इसे 10 मिनट के लिए अपन 250 डिग्री टेम्परेचर पे OTG में रखेंगे पकने के लिए। अब 10 मिनट के बाद इसे अपन OTG से निकाल लेंगे। देखिए चीज़ पूरा अच्छे से मेल्ट हो गया है। यही अपन को देखना है, चीज़ मेल्ट हो जाए, अच्छे से बन जाए। जी, आपका पनीर पिज़्ज़ा तैयार है। अब इस पर थोड़ा सा पिज़्ज़ा सीजनिंग डालकर इसे गर्मा गर्म सर्व करें। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको यह रेसिपी पसंद आई हो तो आप इस रेसिपी को लाइक व शेयर कर सकते हैं और आगे इसी प्रकार की रेसिपीज देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। धन्यवाद।